Okay, right. So the first thing that you need to do is assume a job, right? And let us say that the job is writing pages. Right? Then how many pages or how to find out total work? So to find out total work, right, what you should do is take the LCM of जो भी इनका टाइम दिया है उनका एलसीए, राइट? लेट अस से दैट इफ द क्वेश्चन इज दैट ए कैन डू अ पीस ऑफ जॉब इन 10 डेज एंड बी कैन डू द सेम पीस ऑफ जॉब इन 20 डेज, राइट? तो इसमें कॉमन क्या है? तो जॉब जो है वो कॉमन है कि उतना काम वो लोग उतने दिन में कर सकते हैं, ए इतने दिन में कर सकता है, बी इतने दिन में कर सकता है, राइट? सो फॉर ईज ऑफ कैलकुलेशन यू कैन ऑल्सो एज्यूम वन वर्क एज वन जो नॉर्मली बुक्स में दिया होता है, बट इंस्टेड ऑफ एज्यूमिंग द वर्क एज वन फॉर ईज ऑफ कैलकुलेशन वॉट यू शुड डू इज टेक सम नंबर, लेट्स से 20. वाई 20? 20 इज एलसीएम ऑफ ए एंड बी, दैट वुड ईज आर कैलकुलेशन, राइट? सो फाइंड द एलसीएम ऑफ 10 एंड 20. वॉट इज एलसीएम ऑफ 10 एंड 20? इट इज द स्मॉलेस्ट नंबर विच वुड बी डिविजिबल बाय ए एज वेल एज बी बोथ, राइट? सो इट वुड बी 20. सो लेट अस अज्यूम that the total work that needs to be done is 20 pages, right? That is the first assumption that we do, right? So first assumption is total work, right? Using LCA, that's what I would write, right? Now what is the second thing that you need to do? Second thing that you need to do is find per day work. Right, now how will you find the per day work? Right, now to find the per day work, what you need to do is, let us understand the question that A can do a piece of job in 10 days. Matlab kya hai? Ki in this particular scenario, right, where we have assumed 20 pages, what it means is that A can write 20 pages in 10 days. That is what it means. And in the same way, B can write 20 pages in 20 days. That's what it means, right? So if A can write 20 pages in 10 days, what it means ki in one day, how many pages can A write? It will be 20 divided by 10. That is 2 pages. So A would write 2 pages in one day. In the same way, B would write 1 page in a day. B would write 1 page in a day, right? So ek din mein ek page, to 20 din mein kitne pages? 20 pages. So that's how we found their per day's work, right? Now what is the question? The question is that if A and B, they start working together, agar dono saath mein kaam karenge, if A and B, they start working together, then in how many days the same job be completed, right? What it means is that 20 pages जो है total work, अगर A और B साथ में काम करें तो कितने time में खत्म हो जाएगा, right? So it would be like in one day, if A and B start working together, right, they can complete the job in, or they can finish 3 pages in a day, right? To A 2 pages लिखेगा, B 1 page लिखेगा, right? So total number of pages is 3 pages in one day, right? So if A and B start working together, right, they would be able to write 3 pages in a day, right? So 20 pages likhne ko time kitna lagega? It would be simply 20 divided by 3, which is 6 integer 2 by 3. Iska main kuch nahi kar sakta. ये चल गया, राइट? सो व्हाट इट मींस इज दैट इफ ए एंड बी स्टार्ट वर्किंग टुगेदर, दे वुड बी एबल टू राइट, दे वुड बी एबल टू कंप्लीट दोस 20 पेजेस इन 20 बाय 3 डेज, राइट? तो इसमें जनरली आपका ये क्या होता है, ऑप्शन में क्या होता है, वो फ्रैक्शन में देते हैं या तो इसमें देते हैं, क्या कहते हैं उसको, 6 इंटीजर 2 बाय 3 फॉर्म, राइट? सो दैट्स व्हाट यू नीड टू अंडरस्टैंड, राइट? एंड दैट इज व्हाट is the basis of time and work, right? I'll repeat this again.
जनरली हमें आदत क्या है, हमें आदत है कि वी टेक और अज्यूम द वर्क एज वन, राइट? बट दैट कॉम्प्लिकेट्स आपका कैलकुलेशंस को काफी कॉम्प्लिकेट करता है. सो इंस्टेड इंस्टेड ऑफ एज्यूमिंग एज वन और एज्यूमिंग एज एक्स और एज्यूमिंग एज डब्ल्यू, राइट, अ बेटर वे वुड बी टू टेक अ नंबर, अ बेटर वे वुड बी टू टेक अ नंबर विच वुड बी एलसीएम ऑफ दीज टू, इन दिस केस 10 एंड 20. तो 10 एंड 20 का एलसीएम क्या है? इट इज 20, राइट? देन सेकेंड स्टेप इज टू फाइंड अ सिंगल डेज वर्क. सिंगल डे का वर्क पर पर्सन अगर आपने निकाला, सिंगल डे का वर्क निकालना क्यों इंपॉर्टेंट है? बिकॉज उसी से आप पता कर सकते हो कि एक दिन में जब कंबाइंड सब लोग काम करेंगे तो उन्हें कितना टाइम लगेगा, राइट? या एक दिन में सब ए एंड बी इफ दे स्टार्ट वर्किंग टुगेदर इन वन डे, हाउ मेनी पेजेस कैन दे राइट? राइट, सो टोटल नंबर ऑफ पेजेस डिवाइडेड बाय देयर वन डेज वर्क, राइट, दैट वुड बी द टोटल नंबर ऑफ डेज रिक्वायर्ड. इज इट क्लियर यहां तक? ठीक है, राइट. नाउ लेट अस से दैट द क्वेश्चन विथ अ थर्ड पर्सन ऑल्सो इनसाइड इट, राइट? लेट अस से द क्वेश्चन इज दैट ए कैन कंप्लीट अ पीस ऑफ जॉब इन 10 डेज, बी कैन कंप्लीट द सेम जॉब इन 20 डेज, एंड सी कैन कंप्लीट द सेम जॉब इन 20 डेज, राइट? नाउ इफ ए बी एंड सी they start working together, if A, B and C they start working together, in how many days would the same job be completed, right? इतना simple question है, right? Now what is the first step? Find out the total work. How will you find out the total work? इन तीनों का LCM निकाल लो, right? तो क्या है LCM? 10, 20 and 30 का LCM. It is the smallest number which is divisible by all the three, right? So LCM would be 60. So let us assume that there are the total work is 60 pages. क्या लिखना है? तो 60 pages लिखना है. तो A एक दिन में कितने pages लिखेगा? A would write 6 pages in a day. B एक दिन में कितने pages लिखेगा? B would write 3 pages in a day. Right? ये कैसे किया हमने? 60 divided by 10, then 60 divided by 20 is 3, and C 2 pages in a day. सी वुड राइट 2 पेजेस इन अ डे. ये क्या हुआ? इनका पर डे का वर्क आ गया कि मैक्सिमम ये लोग इतने पेजेस लिख सकते हैं एक दिन में. ए 6 लिख सकेगा, बी 3 लिख सकेगा, एंड सी जो है वो 2 लिख सकेगा, राइट? नाउ द क्वेश्चन इज दैट इफ ए बी एंड सी दे स्टार्ट वर्किंग टुगेदर इन हाउ मेनी डेज वुड द जॉब बी कंप्लीटेड. सो इफ ए बी एंड सी दे स्टार्ट वर्किंग टुगेदर, राइट, तो इन वन डे ए बी एंड सी कितने पेजेस लिख सकेगा? 6 प्लस 3 9, 9 9 प्लस 2 11, सो इट वुड बी 11 पेजेस इन अ सिंगल डे, 11 पेजेस इन अ सिंगल डे, राइट? सो 60 पेजेस लिखने के लिए कितना टाइम लगेगा उसे? इट वुड बी 60 डिवाइडेड बाय 11. ये भी इजी है, नो रॉकेट साइंस यहां तक. हाँ, वो 5.45 इज ओके, इट डिपेंड्स अपॉन क्या पूछा जा रहा है. ठीक है, दिस इज फेयरली सिंपल, राइट? ऐसा क्वेश्चन शायद ही कभी आएगा, बट दिस इज द बेस, राइट? सो फर्स्ट हैव आवर, लेट अस हैव आवर बेस प्रिटी स्ट्रॉन्ग. ठीक है, राइट. अब इसमें हल्का सा वेरिएशन, राइट? वेरिएशन क्या है, राइट? लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड द क्वेश्चन अगेन, राइट? आई विल राइट द क्वेश्चन समवेयर एज वेल.
A can complete a job in 10 days. B, same job in 20 days. And C, same job in 30 days. This is our initial data that is given. Right. Now, what is the first case? In how many days will A, B, and C working together would complete the job? Right. Second question is, in how many days, if A and C can complete the job, right? B ko picture mein hi nahi laate hai. Right. This is the second question. Right. So, in how many days can A and C, if they start working together, they complete the job? If A and C start working together, right, in how many days would they be able to complete the job? Right, so let us assume again 60 pages. Okay, bhale 10 and 30 ka LCM is 30. Even if you take 60, that is fine. Right, so long as it is any multiple of that LCM. Right, that goes fine. Right, so A ek din mein 6 pages, C ek din mein 2 pages. Right, so A and C together in one day, right? How many pages would they write? 8 pages, right? So total time required would be 60 divided by 8. Excellent, right? Very simple. Okay, same with A and B. If we say, if the question is in how many days would A and B, if they start working together, complete the job? A and B would be 60 divided by 9. Correct. Right, fairly simple. And B and C, 15 days, 60 divided by 5. Correct. Right, very simple. Right, no rocket science. Yahan tak. Right, now let us have some variation. Okay. Variation is C starts working alone. Right. Then B joins on third day and A joins on fourth day. ठीक है, ये एकदम कॉमन क्वेश्चन है जो बहुत बार आता है. राइट, व्हाट इज इट दैट सी स्टार्ट्स वर्किंग अलोन. राइट, B joins on the third day. What it means? That C ने अकेले कितने दिन काम किया? C worked alone for 2 days. This is what it means. It means that C worked alone for 2 days. Then C and B worked for 1 day. Right? Because B joins on third day. राइट, सो थर्ड डे पे कितने लोगों ने काम किया? सी ने काम किया एंड बी ने काम किया. राइट, एंड सी बी एंड ए, राइट, दे वर्क फॉर रिमेनिंग डेज. ये समझ में आया? Right. What is the question? Right. C starts working alone. Right. Then B joins on the third day and A joins on the fourth day. Right. Then in how many days would the job be completed? Question same hai. Ki agar aisa scenario hai, to kitne din mein job aapka complete hoga? Right. So what it means is ki if C works alone for 2 days, right, to 2 din mein C kitna likh sakega? एक दिन में सी कितना पेजेस लिखता है? 2 पेजेस लिखता है. तो सी विल बी एबल टू राइट 4 पेजेस इन द फर्स्ट 2 डेज. राइट, इन ऑन द थर्ड डे सी एंड बी दे स्टार्ट वर्किंग टुगेदर. यानी एक दिन सी एंड बी साथ में काम करते हैं. तो अगर सी और बी साथ में काम करेंगे तो कितने पेजेस वो लिख सकेंगे? दे विल बी राइटिंग 5 पेजेस. राइट, सो इन फर्स्ट 3 डेज, राइट, कितने पेजेस लिखे गए? 4 + 5, विच इज
9 pages. यहां तक इज इट क्लियर? इन द फर्स्ट 3 डेज कितने लिखे गए? तो 9 पेजेस लिखे गए. 4 + 5 विच इज इक्वल टू 9 पेजेस. कितने दिन में? 3 दिन में, राइट. अब बचे हुए कितने पेजेस हैं? हाउ मेनी पेजेस आर रिमेनिंग, जो कि ए बी और सी तीनों ने मिलके किए. रिमेनिंग पेजेस वुड बी 60 - 9, क्योंकि टोटल नंबर ऑफ पेजेस आर 60 एंड पहले 3 दिन में कितने हो गए? तो 9 पेजेस, राइट. सो हाउ मेनी पेजेस आर रिमेनिंग? 60 - 9 विच इज 51 पेजेस आर रिमेनिंग. इज इट क्लियर यहां तक? ठीक है. सो 51 पेजेस रिमेन. अब 51 पेजेस कितने लोग मिलकर लिख रहे हैं? ए बी एंड सी टुगेदर दे आर राइटिंग दोस 51 पेजेस, राइट. सो ए बी एंड सी एक दिन में कितना लग सकते हैं? लिख सकते हैं 6 + 3 9, 9 + 2 11, राइट. सो इफ इन वन डे इफ दे कैन राइट 11 पेजेस विच इज हियर, राइट, तो 51 पेजेस लिखने को उन्हें कितना टाइम लगेगा? 51 divided by 11 days. Is it clear? यहां तक? Right. So remaining 51 pages लिखने में उन्हें time कितना लगेगा? 51 divided by 11 days. So total number of days कितना लगा काम खत्म होने को? C के 2 दिन, right? प्लस सी एंड बी का 1 दिन, प्लस 51/11 विच इज 3 + 51/11, राइट. तो ये 51/11 वुड कम समवेयर अराउंड 4.5, तो इट वुड बी अराउंड 7.5, 7.6 डेज. इज इट क्लियर? राइट. ये एलसीएम लेने से ये नहीं, कोई बहुत बड़ा काम नहीं होता, लेकिन आपके कैलकुलेशंस जो है इजी हो जाता है इफ यू टेक द करेक्ट एलसीएम. एक बार फिर से वो सी वर्क अलोन वाला बताओ. ओके, विल टेक अप अनदर क्वेश्चन इन दिस. 4th, राइट. व्हाट इज इट दैट लेट अस से बी स्टार्ट्स वर्किंग और हाँ ठीक है, बी स्टार्ट्स वर्किंग अलोन एंड वर्क्स फॉर 3 डेज, राइट. ए जॉइंस ऑन 4th डे, राइट, एंड बी जॉइंस ऑन 5th डे, राइट. देन इन हाउ मेनी डेज वुड द जॉब बी कंप्लीटेड? ठीक है, क्वेश्चन क्या है? बी स्टार्ट्स वर्किंग अलोन एंड वर्क्स फॉर 3 डेज. ठीक है, मतलब बी ने क्या किया? 3 दिन अकेले काम किया, तो 3 दिन में बी कितने पेजेस लिख सकेगा? इन फर्स्ट 3 डेज, राइट. बी सिंगल डे में कितने लिखता है? 3 पेजेस लिखता है, राइट. सो ही वुड राइट 3 पेजेस, सॉरी 3 × 3 दैट इज 9 पेजेस. ठीक है, देन 4th डे पे कौन कौन काम किया? 4th डे पे बी एंड ए वर्क टुगेदर, राइट. सो बी एंड ए एक दिन में कितने लिख सकते हैं? 6 + 3 9, राइट. सो ऑन द फोर्थ डे, राइट, इट वुड अगेन बी 9 पेजेस, राइट. सो रिमेनिंग पेजेस कितने हैं? व्हाट इज द रिमेनिंग वर्क? रिमेनिंग वर्क वुड बी 60 - 18 विच इज 42 पेजेस. यहां तक इज इट क्लियर?
Right. So 42 pages all working together, 42 by 11 days. Right. So total number of days is 3 plus 1 plus 42 by 11. Is it clear? Again, this is 4 plus this is 3.8 or 3.9, 3.8. 4 plus 3.8, 7.8 days. क्लियर है पक्का? ठीक है, लेट अस टेक अनदर वेरिएशन, फिफ्थ वन. राइट, लेट अस से ए बी एंड सी स्टार्ट वर्किंग टुगेदर. ठीक है, देन ए लीव्स ऑन थर्ड डे एंड बी लीव्स ऑन फिफ्थ डे. A leaves on third day and B leaves on fifth day. Right. Then in how many days would the job be completed? Find me an answer. Okay, understand the question. What is the question? A, B, and C, they start working together. A leaves on the third day and B leaves on the fifth day. Then in how many days would the job be completed? आंसर निकालो. अंडरस्टूड नहीं? पेन पेपर नहीं होगा बाजू में तो ले लो फटाक से. इनकम्प्लीट डेटा 18. अदर्स थर्टीन पॉइंट फाइव. चलो लेट्स फाइंड आउट. ए बी सी राइट, दे वर्क फॉर 2 डेज राइट, तो 2 दिन में कितना लिखेंगे? 22 पेजेस.
If ABC worked together for 2 days, in 2 days they would write 22 pages, right? Then A leaves on the third day. A leaves on the third day. मतलब बचे कौन है? B and C. B and C, right? ये लोग कितने दिन काम करते हैं? They again work for 2 days, right? So B and C कितने पेजेस लिखेंगे 2 दिन में? B takes 3, C takes 2. That is, in 1 day they can write 5. So in 2 days they can write 10 pages. And so total pages कितने लिख के हो गए? 32 pages in how many days? 4 days. Right. So what are balance number of pages? They are 28 pages remaining. ठीक है, सो 28 पेजेस कौन काम कर रहा है? सी काम कर रहा है. सी का रेट क्या है? इट इज 2 पेजेस इन अ डे, राइट? सो 28 पेजेस सी कितने टाइम में लिख देगा? 14 डेज, राइट? सो टोटल इज ये 14 प्लस ये 4, दैट इज 18 डेज. क्वेश्चन में जैसा बोला है ए लीव्स ऑन द थर्ड डे, तो वो कंसिडर करना है क्या कि मींस उसने वो दिन काम किया? नहीं, कंसिडर मत करो कि उसने वो दिन काम किया, राइट? जस्ट अज्यूम दैट कि उसने फर्स्ट 2 डेज पे ही काम किया, थर्ड डे पे काम नहीं किया, राइट? बिकॉज यू डोंट नो कि थर्ड डे पे कब उसने लिखा. अगर बोला रहता कि ए लीव्स आफ्टर 3 डेज, तो मतलब क्या है कि उसने 3 दिन काम किया ए ने. अदरवाइज कंसिडर कि उसने 2 ही दिन काम किया. ये समझ गया, ये आंसर 18 कैसे आया? ठीक है, नेक्स्ट. नाउ फाइंड मी आंसर फॉर दिस. ए एंड बी स्टार्ट द जॉब, राइट? एंड बी इज रिप्लेस्ड बाय सी ऑन थर्ड डे. इन हाउ मेनी डेज वुड द जॉब बी कंप्लीटेड? राइट, द क्वेश्चन इज ए एंड बी स्टार्ट द जॉब, राइट? एंड बी इज रिप्लेस्ड बाय सी ऑन द थर्ड डे. Then in how many days would the job be completed? Find me an answer.
अदर्स Right. A and B start the job and B is replaced by C on the third day. Matlab A and B ne saath mein kitne din kaam kiya? They work together for 2 days. Right. Do din mein unhone kitne pages likh diye? A and B is 6 plus 3, that is 9. So 9 to 18. So in 2 days they wrote 18 pages. Right. And remaining is done by A and C. Right. Remaining pages kitne hai? They are 42 pages by A and C. And A and C kitne din mein kar sakte hai? Ek din mein kitna karte hai? 6 and 2. That is 8. 8 pages in one day. So 42 pages would be written by 42 by 8 days. So total would be 2 plus 42 by 8 days. Is it clear? ठीक है, अब इसमें वेरिएशन, ये वेरिएशन समझ गए कैसे टाइप के वेरिएशन आएंगे? ठीक है, नाउ लेट अस टेक another variation. Right, I'll delete all this. Right, now let's see another question. A can complete a job in 10 days. Right, B can complete same job in 20 days. Right, and C can destruct the same job in 30 days. I am saying destruct now. Destruct matlab kya? Ki agar pages likh rahe, if these guys they are writing pages, to A or B pages likhte hai and C pages phadta hai. Right? You can assume it that way. Right? That A and B can write pages and C would be tearing those pages. Right? C wo pages phad raha hai. Right, now if A, B and C, they start working together. If A, B and C, they start working together, then in how many days would the job be completed? ठीक है, तो ये केस में first find the LCM, that is total work, 10, 20 and 30 के LCM, it is 60. So let us assume there are total 60 pages that need to be written. ठीक है, then A in one day can write 6 pages, 6 pages per day, right? B can write how many pages in a day? 3 pages in a day, right? Whereas C can destruct, or I'll write tear. C tears 2 pages per day. ठीक है, तो A एक दिन में 6 pages लिखेगा, B 3 pages लिखेगा,
एंड सी क्या करेगा, दो पेजेस फाड़ेगा, राइट। सो इफ ए बी एंड सी दे स्टार्ट वर्किंग टुगेदर, राइट, तो एक दिन में कितने पेजेस लिख सकेंगे, 6 + 3 - 2, दिस माइनस इज इंपॉर्टेंट इन दिस केस, राइट, विच वुड बी 9 - 2, दैट इज 7 pages, राइट। सो टोटल नंबर ऑफ डेज वुड बी 60/7, 7 × 8 = 56, 8.5 समथिंग। Right, so 60/7 days. Clear? एक बार फिर से, okay. So A can complete a job in 10 days, B can complete the same job in 20 days, and C can distract the same job in 30 days. Right? Now what are we assuming? We are assuming कि they are writing pages. Right? तो सबसे पहले pages ले लो. कितने pages assume करोगे? Take their LCM for ease of calculations. And it would be LCM of 10, 20 and 30, which is 60 pages. LCM of 10, 20 and 30, which would be 60 pages. ठीक है, अब A एक दिन में कितने pages लिखेगा? 6 pages, 60/10. B एक दिन में कितने लिखेगा? 3, 60/20. Right? C क्या करेगा? C वो pages को फाड़ेगा. तो एक दिन में C कितने pages फाड़ सकता है? अगर C 60 pages 30 days में फाड़ सकता है, तो मतलब वो एक दिन में ही कैन टेयर 2 pages, राइट, इन अ डे। ऑलवेज वर्क ऑन सिंगल डे वर्क, सिंगल डे वर्क पहले निकालो, राइट। मतलब क्या कि इफ ए बी एंड सी दे स्टार्ट वर्किंग टुगेदर, राइट, तो एक दिन में कितने पेजेस लिख सकेंगे? 6 + 3, क्योंकि ए और बी लिख रहे हैं एंड सी उनको फाड़ रहा है, कितने फाड़ रहा है? 2 फाड़ रहा है, मतलब 6 + 3 = 9 - 2, दैट इज 7 pages, राइट। सो नंबर ऑफ डेज वुड बी 60/7, ये समझ गया? दिस प्रिंसिपल, राइट, दिस प्रिंसिपल इज अप्लाइड इन पाइप्स एंड सिस्टर्न्स प्रॉब्लम, पाइप्स एंड सिस्टर्न, राइट। तो ये पाइप्स एंड सिस्टर्न, सिस्टर्न मतलब क्या है? वाटर का टैंक, ठीक है, सिस्टर्न मतलब क्या? इट इज वाटर टैंक, राइट। नाउ लेट अस से दैट पाइप वन कैन फिल अ टैंक इन से 4 hours, ठीक है, पाइप टू अलोन कैन फिल द सेम टैंक इन से 6 hours, ठीक है, तो पाइप वन इट कैन फिल द टैंक इन 4 hours, पाइप टू कैन फिल द सेम टैंक इन 6 hours, राइट, एंड पाइप थ्री और टैप थ्री, आई वुड से टैप थ्री कैन एम्प्टी द टैंक इन से 9 hours, ठीक है। मतलब क्या कि अगर सिर्फ पाइप वन को हमने ऑन किया, तो पाइप वन का काम क्या है? वो टैंक को फिल करना, ठीक है, तो पाइप वन को अगर हमने ऑन किया तो वो 4 घंटे में वो टैंक को पूरा फिल कर सकता है, सिर्फ पाइप वन को किया तो, सिर्फ पाइप टू को किया तो वो 6 घंटे में फिल कर सकता है, राइट, एंड वो टैंक अगर फुल्ली फिल्ड है, राइट, एंड हमने अगर टैप थ्री यानी थर्ड पाइप जो होगा उसको अगर हमने ओपन किया तो वो 9 hours में टैंक को खाली कर देगा, दैट इज व्हाट इट मींस, राइट। सो इफ पाइप 1, 2 and 3, इफ पाइप 1, 2 and 3, राइट, या पाइप 1, पाइप 2 एंड टैप 3, राइट, इफ दे आर ओपन टुगेदर, राइट, इन हाउ मेनी आवर्स वुड द टैंक बी फिल्ड, राइट, एलसीएम लो पहले, एलसीएम क्या होगा 4, 6 and 9 का, एलसीएम वुड बी 36, राइट, सो
Assume the tank capacity to be 36 liters. Right, so pipe one in 1 hour, 1 hour में पाइप वन कितना फिल करेगा? 36 डिवाइडेड बाय 4, दैट इज 9 लीटर्स. पाइप टू इन 1 hour कितना करेगा? 6 लीटर्स. राइट, एंड पाइप थ्री और टैप थ्री इन 1 hour कितना एम्प्टी करेगा? 36 डिवाइडेड बाय 9, दैट इज 4 लीटर्स. ठीक है, सो इफ ऑल थ्री आर ओपन टुगेदर और साइमल्टेनियसली, तो 1 घंटे में कितना लीटर फिल होगा? 9 प्लस 6 माइनस 4, विच इज 9 प्लस 2, दैट इज 11 लीटर्स. राइट, दिस वुड बी इन 1 आवर. राइट, तो टोटल नंबर ऑफ लीटर्स कितने हैं? 36. राइट, तो 36 लीटर्स फिल होने का कितना लगने वाला है? 1 आवर 11 लीटर्स. राइट, सो 36 लीटर्स, 36 डिवाइडेड बाय 11, विच इज 3.2 समथिंग आवर्स. इज इट क्लियर? सेम प्रिंसिपल है. ठीक है, ओके. Right now, another thing. Now let us say that the question is given in a different way. Right? उससे पहले एक सिंपल टर्मिनोलॉजी समझते हैं. इफ आई से ए इज ट्वाइस मोर एफिशियंट देन बी, इफ आई से ए इज ट्वाइस मोर एफिशियंट देन बी, what does it mean? If I say A is twice more efficient than B, what does it mean? ठीक है, if I say A is twice more efficient than B, and if I ask or if I say that A or B takes 5 days to complete a job. B takes 5 days to complete a job. A will take how many days to complete the same job? A is twice more efficient than B. Right? B takes 5 days to complete a job. So A will take how many days? Absolutely correct. Right? 2.5 days. What it means that ए बी से फास्ट है. राइट, कितना फास्ट है? इज ट्वाइस. तो बी अगर 5 दिन ले रहा है तो ए कितने दिन लेगा? 2.5 डेज. ठीक है, ओके. नाउ इफ माय क्वेश्चन इज ए टेक्स 10 डेज टू कंप्लीट अ जॉब, राइट, बी इज ट्वाइस मोर एफिशिएंट than A, right? And C takes 15 days or 30 days to complete same job. ठीक है, इफ ए बी एंड सी स्टार्ट वर्किंग टुगेदर, राइट, इफ A, B and C start working together in how many days?
वुड द जॉब बी कंप्लीट? A takes 10 days to complete a job. B is twice more efficient than A. And C takes 30 days to complete the same job. Right? If A, B, and C start working together, in how many days would the job be complete? What it means is that A को अगर 10 दिन लग रहे हैं, राइट, तो B को कितने लगेंगे? 5 days, because B is more efficient than A, twice more efficient than A, right? And C को कितने लगेंगे? 30 days, ये तो दिया हुआ है, राइट? सो इन वन डे, राइट, A कितना करेगा? LCM लो, व्हाट इज द LCM ऑफ 10, 5 एंड 30? इट इज 30. Right, so A LCM is 30. I'll say 30 pages. Right, so A in one day will write 3 pages. B in one day will write 6 pages. Right, and C in one day will write 2 pages. Right, so A, B, and C together can write 6 plus 3, 9 plus 2, 11 pages in a day. Right, so the answer would be 30 by 11 and not 30 by 9. अंडरस्टूड? क्यों 30 by 11? ठीक है, तो एफिशिएंसी जो भी कैलकुलेट करोगे ना, ट्राई टू कैलकुलेट द एफिशिएंसी ऑन सिंगल डेज वर्क एज वेल. ठीक है, सो इफ इट सेज दैट बी इज ट्वाइस मोर एफिशिएंट देन ए, सो इट वुड बी ए अगर 1 दिन में 3 पेजेस लिखता है, मतलब बी 1 दिन में 6 पेजेस लिखेगा. राइट, हु इज बेटर? बी इज बेटर. राइट, तो ये तरीके से उसको वेरीफाई करना हमेशा कि कम दिन किसे लगेंगे, ए को लगेंगे या बी को लगेंगे इन सच केसेस. क्लियर है ये? लेट्स टेक अनदर एग्जाम्पल. राइट, ए इज ट्वाइस एज एफिशियंट एज बी. राइट, ठीक है, ए एंड बी कैन कंप्लीट अ वर्क इन से 36 डेज. राइट, सो इन हाउ मेनी डेज कैन ए कंप्लीट द वर्क? ए अलोन कैन कंप्लीट द वर्क? नाउ सी द क्वेश्चन. व्हाट इज द क्वेश्चन? ए इज ट्वाइस एज एफिशियंट एज बी, एंड ए एंड बी दे टुगेदर कैन कंप्लीट द वर्क इन 36 डेज. A is twice as efficient as B, and A and B they can complete a work in 36 days. Right? Then A can complete the work in how many days? ठीक है, अब ऐसे क्वेश्चंस में व्हाट यू शुड डू इज एज्यूम वन डेज वर्क. राइट, सो इन वन डे
लेट्स से ए कैन राइट ए पेजेस एंड बी कैन राइट बी पेजेस इन वन डे. ए कैन राइट ए पेजेस एंड बी कैन राइट बी पेजेस. टोटल वर्क कितना होगा? लेट अस अज्यूम दैट इट इज 36 एज ऑफ नाउ. दिस इज टोटल वर्क. ठीक है, तो एक दिन में ए ए पेजेस लिखता है, बी बी पेजेस लिखता है, राइट? सो ए प्लस बी टुगेदर, ए प्लस बी टुगेदर इन वन डे कितना लिखेगा? राइट, इट वुड बी ए प्लस बी पेजेस, राइट? ए प्लस बी पेजेस. एंड व्हाट इज गिवन? दैट ए इज ट्वाइस एज एफिशिएंट एज बी. ए इज ट्वाइस एज एफिशिएंट एज बी. मतलब क्या? ए इक्वल्स टू टू बी और बी इक्वल्स टू टू ए, दोनों में से कौन सा करेक्ट है? ए इक्वल्स टू टू बी इज करेक्ट. क्यों? बिकॉज बी अगर एक दिन में लेटर से 5 पेजेस लिखता है तो ए कितना लिखेगा? 10 पेजेस लिखेगा. राइट, ए अगर 5 पेजेस लिखता है तो बी 10 लिखेगा. इज इट करेक्ट? नो. बी अगर 5 पेजेस लिखता है तो ए वुड राइट 10 पेजेस. तो ए इक्वल्स टू टू बी इज करेक्ट. राइट, सो इन वन डे 2b प्लस बी दैट इज 3b. राइट, सो ए एंड बी टूगेदर दे कैन राइट 3b पेजेस इन वन डे. यहां तक ठीक है? राइट, सो हाउ हाउ विल यू फाइंड कि ए अलोन कितने दिन में करेगा? अगर 18 डेज में करेगा, अगर ए 18 डेज में करेगा अकेला, ठीक है, तो बी कितने दिन में करेगा? पार्ट सेज 9 डेज. विल टेक 36 डेज. अच्छा, और ए को कितना लगेगा? 72 डेज. ए को अकेले को नहीं, 18 डेज. सर बोलता है 24. सी द कंफ्यूजन, सी द डिफरेंट ऑप्शंस जो लोग क्वेश्चन पेपर में डालेंगे. सी, उन्होंने क्या दिया है? ए एंड बी टुगेदर देन कंप्लीट इन 36 डेज. यहां तक तो ठीक है.
A and B together, they can complete the work in 36 days. Right. Now, what have we assumed other than this? What have we assumed? अगर दोनों लोग जो पेजेस लिख रहे हैं, राइट, एक सिंपल चीज ध्यान में रखो, अगर दोनों लोग पेजेस लिख रहे हैं, राइट, एंड अगर दोनों लोग साथ में काम करते हैं तो उनको 36 डेज लग रहे हैं, तो इंडिविजुअली इंडिविजुअली ए को या बी को, ठीक है, दोनों को 36 से ज्यादा दिन लगने वाले हैं. दिस इज द वेरी फर्स्ट थिंग. डू यू अग्री विद दिस? ए और बी साथ में मिलके अगर 36 दिन में लिख सकते हैं तो इंडिविजुअली दोनों को, राइट, 36 से ज्यादा दिन तो 100% लगने वाले हैं. ए अलोन टेक्स 21 डेज, 27 डेज. रॉन्ग नमिता. वाई रॉन्ग? क्योंकि ए एंड बी अगर दोनों साथ में लिखते हैं तो उनको 36 डेज लग रहे हैं, मतलब ए को अकेले को 36 से ज्यादा लगने वाले हैं, बी को भी अकेले को 36 से ज्यादा दिन लगने वाले हैं. डेटा इनएडिक्वेट. क्यों इनएडिक्वेट? ठीक है, राइट. सो ए एंड बी टुगेदर, राइट, कैन कंप्लीट द जॉब इन 36 डेज. ठीक है, ए अलोन कितने दिन में निकालना है, ए अलोन कितने दिन में करेगा, ये हमको निकालना है, राइट. वन थिंग इज फॉर श्योर कि ए हो चाहे बी हो, वो 36 डेज से ज्यादा उनको अकेले को लगने वाला है. दिस इज फॉर श्योर, राइट. देन व्हाट इज द टोटल वर्क दैट वी अज्यूम? वी आर अज्यूमिंग दैट दे आर राइटिंग 36 पेजेस, राइट. सो उनको कितने दिन लगेंगे? 36 डिवाइडेड बाय ए प्लस बी का सिंगल डेज वर्क कंबाइंड टुगेदर. 36 डिवाइडेड बाय ए प्लस बी का सिंगल डेज वर्क कंबाइंड टुगेदर. यहां तक तो ठीक है. राइट, टोटल नंबर ऑफ डेज वुड बी, राइट, 36 डिवाइडेड बाय ए का सिंगल डे का वर्क एंड बी का सिंगल डे का वर्क. यहां तक इज इट क्लियर? टोटल टोटल नंबर ऑफ डेज जो लगने वाले हैं. हेलो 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 हेलो. ये समझा कि नहीं समझा अभी तक? हेलो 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 हेलो. कंफ्यूजन हो रहा है. ओके, ठीक है. लेट अस गो टू द क्वेश्चन अगेन. ठीक है, ए इज ट्वाइस एज एफिशिएंट एज बी. ये उन्होंने एफिशिएंसी दी है एंड इट सेज दैट ए एंड बी कैन कंप्लीट अ वर्क इन 36 डेज, राइट. सो टोटल नंबर ऑफ डेज उन लोगों ने कितना दिया है? 36 दिया है. ठीक है, नाउ लेट अस अज्यूम 1 डेज वर्क, राइट. वेरिएबल किसके लिए लेते हैं? 1 डे के वर्क के लिए लेते हैं. 1 डे का वर्क बहुत इंपॉर्टेंट है. तो ए, राइट, इन 1 डे, राइट, लेट अस से ए कैन राइट ए पेजेस इन अ डे एंड बी कैन राइट बी पेजेस इन अ डे. ये एजम्पशन तो ठीक है. ये एजम्पशन समझा कि ए एक दिन में ए पेजेस लिखेगा, बी एक दिन में बी पेजेस लिखेगा. इज दिस एजम्पशन अंडरस्टूड? वेरिएबल्स के लिए सिंपल हमने 1 डे का वर्क के लिए, राइट. सो ए एंड बी टुगेदर
इन वन डे कितने पेजेस लिखेंगे? ए प्लस बी, इज दिस थिंग करेक्ट? ए अगर एक दिन में ए पेजेस लिखता है, बी अगर एक दिन में बी पेजेस लिखता है, तो ए एंड बी टुगेदर इन वन डे कितने पेजेस लिखेंगे? ए प्लस बी पेजेस, इज दिस करेक्ट? माई फर्स्ट क्वेश्चन, राइट? ओके, ठीक है. अब लेट अस अज्यूम दैट टोटल पेजेस आर 36. 36 मैं क्यों ले रहा हूं? बिकॉज यहाँ एक नंबर 36 है और उसका एलसीएम डिवीजन के लिए इजी होना चाहिए, इसलिए, राइट? यू कैन अज्यूम एनी मल्टीपल ऑफ 36, लेट्स से 72 पेजेस, लेट अस अज्यूम, राइट? यू कैन टेक 36, 72, 36 के टेबल में जो भी आता होगा आप कुछ भी ले लो, दैट इज फाइन. लेट अस से दैट देयर आर इन ऑल 72 पेजेस, राइट? अब टू राइट दी 72 पेजेस, राइट, ए प्लस बी को कितना टाइम लगेगा इफ दे स्टार्ट वर्किंग टुगेदर? एक दिन में वो लोग कितना लिख सकते हैं? ए प्लस बी, ठीक है? तो 72 पेजेस लिखने के लिए इट वुड बी 72 डिवाइडेड बाय ए प्लस बी. इज दिस ओके और इज दिस करेक्ट? राइट, ओके. तो टोटल पेजेस, लेट अस अज्यूम दैट दे आर 72, एंड व्हाट एम आई सेइंग? आई एम सेइंग दैट टू राइट 72 पेजेस, ए प्लस बी टुगेदर वुड रिक्वायर 72 डिवाइडेड बाय ए प्लस बी का सिंगल डेज वर्क. दिस इज ऑल्सो क्लियर? नाउ व्हाट इज गिवन? 72 डिवाइडेड बाय ए प्लस बी इक्वल्स टू 36. क्यों? बिकॉज वो 72 पेजेस वो 36 डेज में लिखता है. नाउ इज इट क्लियर? राइट, व्हाट इट मीन्स इज दैट ए प्लस बी इक्वल्स टू टू, ए प्लस बी इक्वल्स टू टू, इज दिस करेक्ट? Now, if a plus b equals to 2, what it means is that a plus b दोनों एक दिन में कितने पेजेस लिखते हैं? दो पेजेस लिखते हैं. That is what it means. Right? Now, what else is given? A is twice as efficient as b. A is twice as efficient as b. Is it correct? ये दिया है, मतलब क्या? ए इक्वल्स टू टू बी. ए इक्वल्स टू टू बी हम लोग क्यों ले रहे हैं? बिकॉज हम लोग सिंगल डे का वर्क एज्यूम कर रहे हैं, ए एंड बी, दैट ए कैन राइट ए पेजेस इन अ डे, बी कैन राइट बी पेजेस इन अ डे. तो बी अगर बी पेजेस लिखता है तो ए वुड राइट ट्वाइस बी पेजेस और टू बी पेजेस. इज दिस करेक्ट? राइट. Now, can we solve these equations? We can say 3b equals to 2. This is a equals to 2b, matlab 2b plus b equals to 2. Right? So, b will be 2 by 3. Right? And since a plus b equals to 2, right? What I can say, a will be 4 by 3. Yeah, b equals, a equals to twice b hai, so a will be 4 by 3. Right, so B can write 2/3 of a page, right? And A can write 4/3 of a page. Right, so total number of pages अपने कितने हैं? 72 pages है. तो 72 pages लिखने को A को कितना time लगेगा? 72 into 4 by 3, which will be 72 नहीं,
36 इंटू 4/3, क्यों? टोटल नंबर ऑफ डेज कितने हैं? 36। तो ए 36 डेज में कितना लिखेगा? सर विल ए रिक्वायर टोटल 54 डेज फॉर दैट वर्क, यू फाइंड आउट। आई डोंट नो, ये कॉन्सेप्ट दिमाग में जाना चाहिए एफिशिएंसी वाला। प्रतीक सेज ए रिक्वायर टोटल 54 डेज फॉर दैट वर्क। तुम्हें वो कॉन्सेप्ट, पहले मुझे ये बताओ कॉन्सेप्ट समझा क्या? गेटिंग द आंसर इज नॉट इम्पोर्टेंट। थोड़ा अलग वे में किया, कोई भी वे से करो, ऑल वेज आर सेम, ओनली थिंग इज दैट टर्मिनोलॉजी माइट बी डिफरेंट। ठीक है, सो 9:30 हो गए, राइट? विल स्टॉप हियर बिकॉज आई हैव अनदर मीटिंग एट 9:30, राइट? व्हाट आई वांट इज ईच वन ऑफ यू ये सॉल्व करने की कोशिश करो, विच एवर वे यू नो। टोटल वर्क फाइंड किया, देन उसके बाद ए के लिए किया। हाँ, तो हमने वो टोटल वर्क को अज्यूम किया था 72 पेजेस या 36 पेजेस, जो भी आपने अज्यूम करना है। राइट, लेट अस से जैसा प्रतीक तूने आंसर निकाला था कुछ, तो 54, ठीक है? तो ए को अगर 54 डेज लग रहे टू डू अ पीस ऑफ जॉब, राइट, एंड बी को कितने लग रहे हैं? ए इज ट्वाइस एज एफिशिएंट एज बी, राइट? सो बी को कितने लगेंगे? वन जीरो एट, करेक्ट, राइट? सो व्हाट इज द एलसीएम ऑफ ए एंड बी? इट इज 108, राइट? सो लेट अस से दैट 108 पेजेस लग रहे हैं। तो एक दिन में ए कितना करेगा? 2 पर डे, राइट? एंड बी कितना करेगा? 1 पर डे, ठीक है? तो ए एंड बी टुगेदर वुड बी 3 पर डे। ठीक है, सो व्हाट इज द टोटल वर्क? 108 डिवाइडेड बाय 3, विच इज 36। सो दैट इज हाउ यू कैन ऑलवेज वेरीफाई। एनीवेज ठीक है, व्हाट आई विल डू इज और व्हाट यू नीड टू डू इज कि पहले ये करने की कोशिश करो खुद होके, राइट? टुमारो अगेन विल बी टेकिंग अप टाइम एंड वर्क, थोड़ा सा बचा हुआ है उसमें, राइट? वो चेनिंग वाले सब बचे हुए हैं, ठीक है? एंड थोड़े बहुत वेरिएशंस और अलग टाइप के।
स्टॉप द रिकॉर्डिंग.